हरि ओम, हरि ओम, हरि ओम। कुदरती ग्लूकोज ले लें, हरा नारियल पानी डाब ले लें, सब्जियों का रस ले लें, कच्ची सब्जियों का रस ले लें, सफ़ेद पेठे का रस ले लें और फलों के रस ले लें। ये सब कुदरती ग्लूकोज है। सब्जियों के उबला हुआ पानी ले लें, सब्जियों को बारीक काटिए, पानी में उबालिए और छान दीजिए। मैश ना करें सब्जियों को उसके अंदर। अगर स्वस्थ हैं तो मैश कर दीजिए, अगर स्वस्थ नहीं है, नज़ला जुकाम उल्टी दस्त बुखार है, तो सीधा ऐसे ही छान लीजिए और उसको घूंट घूंट करके पीजिए। ये 1-2 दिन के लिए आप कुदरती ग्लूकोज पे रह के देखो और फिर चमत्कार देखो। तो बात क्या चल रही है? नज़ला जुकाम उल्टी दस्त बुखार को ठीक करने में मानव 3 तरह की गलतियां करता है। पहली गलती, आराम नहीं करता। दूसरी गलती, भोजन करता है उस अवस्था में जो पशु पक्षी गलती नहीं करते, वो मानव करता है। तीसरी गलती, उस टाइम उपवास करना सरल होता है। हमें लगता है 1-2 दिन कैसे रहेंगे। भाई, जब नज़ला जुकाम उल्टी दस्त बुखार आए, आप मेरे को फ़ोन करना अगर आपको भूख लगाए तो। भूख ही नहीं लगेगी उस अवस्था में। हमने एक तय कर लिया कि सुबह का नाश्ता और लंच डिनर लेना ही लेना है, भूख हो या ना हो। पहले जब आप इस सिद्धांत को समझ लेंगे, आप देखेंगे कि आपको भूख ही नहीं लगेगी। थोड़ी बहुत लगेगी तो नारियल पानी पी लेंगे तो 4-5 घंटे के लिए काम हो गया। तीसरी गलती, हम रात को शादी ब्याह में जाते हैं, वहाँ जितने तरह के भी व्यंजन लगे होते हैं सभी को चख चख के देखते रहते हैं। सुबह दस्त लग जाते हैं। दस्त क्यों लगे? हम तो किराएदार हैं इस शरीर के, हम तो मेहमान हैं इस शरीर के, हम मालिक तो है ही नहीं। चिंता है मालिक को। मालिक सुबह दस्त लगा देता है, भी चलो कोई बात नहीं, बच्चा है, रात गलती हो गई, अब सफाई कर दो। हम फिर घबरा जाते हैं, फिर डॉक्टर के पास जाते हैं। रात पार्टी में चले गए, बदपरहेजी हो गई, दस्त लग गए। अब दस्तों को बंद करने की दवाई दे दो, अर्थात गंदगी को अंदर रखने की दवाई दे दो। जब हम नज़ला जुकाम उल्टी दस्त बुखार को दवाई देके अंदर दबा देते हैं तो हमारी प्राण शक्ति उस टाइम भरपूर मात्रा में होती है और गंदगी इतनी सी होती है। इतनी सारी शक्ति इतनी सी गंदगी को बाहर फेंक देती है 1-2 दिन के अंदर अंदर। किस्सा खत्म। जिंदगी में कभी हाई ब्लड प्रेशर नहीं होगा, कभी शुगर नहीं होगा, कभी जोड़ों में दर्द नहीं होगा, कभी कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा, कभी ट्रिग्लिसराइड्स नहीं बढ़ेंगे, कभी यूरिक एसिड नहीं बढ़ेगा, कभी जोड़ों में दर्द नहीं होगा, कभी दमा नहीं होगा। लेकिन हम क्या करते हैं? इस गंदगी को फेंकते नहीं, इसको दवाई देके अंदर बंद कर देते हैं। तो फिर क्या होता है? उम्र के साथ ये गंदगी का ढेर बढ़ता चला जाता है और उम्र के साथ प्राण शक्ति उम्र के साथ कम होती है। जैसे मोबाइल फ़ोन की बैटरी जैसे जैसे पुरानी होती है, चार्ज होने में कम होती है शक्ति। उसकी बैटरी की शक्ति, जो आपके घर के अंदर इन्वर्टर है, बैटरी लगी हुई है, जैसे जैसे पुरानी होगी वैसे वैसे उसकी शक्ति कम होगी। गंदगी का ढेर बढ़ गया, प्राण शक्ति कम हो गई और हम ऐसे आ गए, कभी इधर कभी इधर। कभी बीमारी ज़्यादा है तो घर पे आराम कर रहे हैं, भाई साहब आज तबीयत खराब है। कभी थोड़ा ठीक है, आज दुकान पे जा रहे हैं। हम अच्छे भले भी नजर आते हैं और जेब में गोली भी पड़ी होती है, पर्स में गोली भी पड़ी होती है और रोज गोलियां खाते हैं। इन सबको हम क्या कहेंगे? मंद रोग, क्रॉनिक डिजीज। जब हम 10-15 साल तक हाई ब्लड प्रेशर की गोली, शुगर की गोली, जोड़ों के दर्दों की गोली, दमे की गोली, पथरी की गोली खाते रहते हैं तो फिर क्या होता है? ये प्राण शक्ति जो कुछ बची थी, ये प्राण शक्ति बिल्कुल निम्न अवस्था में आ जाती है और गंदगी का ढेर इतना हो जाता है। और इतना सारा गंदगी का ढेर, प्राण शक्ति इतनी सी कहाँ से फेंके? फिर जब सब कुछ खराब हो जाता है फिर कह देते हैं इसको नेचर क्योर वालों के पास ले जाओ। तो नेचर क्योर वालों के पास आप शक्ति इतनी सी लेकर आए हो, हमारे पास तो दवाई ही ये है जिसके माध्यम से हमने ठीक करना है। फिर भी निराश मत होना। कुदरत, ईश्वर हर टाइम आपको संभालने के लिए तैयार है। अगर हम उसको उस अवस्था में भी धीरे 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 इसको चलाएंगे और इस बात को पूरी समझेंगे, हम स्वस्थ हो सकते हैं। मैं कहना क्या सच्चा चाहता हूँ? अगर उल्टी की अवस्था में उल्टी की गोली, दस्तों की अवस्था में दस्तों की गोली, जुकाम की अवस्था में जुकाम की गोली, बुखार की अवस्था में बुखार की गोली ना खाई जाए तो कैंसर हो नहीं सकता। हम किसी भी बीमारी से ग्रस्त हैं, तुरंत यू टर्न ले लीजिए। तुरंत अगर हम वापस आएंगे, आज ही इस प्रोग्राम को शुरू करेंगे, आपको खाने पीने का अभी एक प्रोग्राम दिया जाएगा, उस प्रोग्राम को आप लागू करेंगे। उसके बाद बीच बीच में जब भी नज़ला जुकाम उल्टी दस्त बुखार आएगा उसको बिना दवाई के ठीक करेंगे आप, हम किस्तों में स्वस्थ हो जाएंगे।
जैसे हमने किसी का कर्जा देना हो और कर्जा देने वाला दयालु हो, वो किस्तें बना देता है। ऐसे ही माँ प्रकृति हमारी किस्तें बना देती है। हमने कितनी गलतियां कर रखी हैं, कितनी दवाइयां खा रखी हैं, कितने सालों से हम इस रास्ते को भूले हुए हैं, तो माँ प्रकृति किस्तें बना देगी। हर 2-3 महीने बाद नजला जुकाम उल्टी दस्त बुखार आएगा, उसको बिना दवाई के ठीक करेंगे। जैसे कर्जे का एक चेक देने के बाद हम कुछ हल्के हो जाते हैं, ऐसे हर दफ़ा जब भी नजला जुकाम उल्टी दस्त बुखार को आप बिना दवाई के ठीक कर लेंगे, आप हल्के हो जाएंगे। मेरी बातचीत का दूसरा भाग पूरा हुआ। तीसरे भाग के अंतर्गत आती हैं हमारी गलत आदतें। हम एक सभ्य समाज में बैठे हैं। आप मेरे से ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, आप मेरे से उम्र में ज़्यादा हैं, आप मेरे से समझदार ज़्यादा हैं। मैं कैसे कह दूं आपको गलत आदतें पड़ गई? बी योर ओन डॉक्टर। आप खुद डिसाइड करें कि हमें कोई गलत आदत है या नहीं। कैसे डिसाइड करेंगे? उसके लिए एक मापदंड है। मापदंड क्या है कि अगर किसी व्यक्ति को गैस, ध्यान से सुनना, गैस, तेजाब, बलगम या कब्ज, गैस, तेजाब, बलगम या कब्ज, चारों में से एक भी रोग महसूस हो रहा है, तो इसका कारण है कि हम जो भोजन ले रहे हैं वो हाजम नहीं हो रहा। कोई दो राय, चाहे कोई एलोपैथी वाले हों, चाहे कोई होम्योपैथी वाले हों, चाहे कोई आयुर्वेद वाले हों, सभी को इस बात को स्वीकार करना पड़ेगा कि अगर खाया गया भोजन हाजम हो जाए तो गैस नहीं बनेगी, तेजाब नहीं बनेगा, कब्ज नहीं होगा, बलगम नहीं बनेगी। अगर खाया गया भोजन हाजम नहीं होता, उसके पीछे 4 तरह की गलतियां होती हैं। पहली गलती, बिना भूख के खाना। हमन करते हैं अग्नि प्रज्वलित होगी तो सामग्री डालेंगे, सुगंधी आएगी, लाभ होगा। भूख है नहीं और खा रहे हैं तो भोजन सड़ेगा। दूसरी गलती, ओवर ईटिंग, मात्रा में ज़्यादा खाना। हम मात्रा में ज़्यादा खाते हैं। अब इसके लिए हम कैसे निर्णय लें कि हम कितना खाएं? यहां पर फिर बात आ जाती है, आपको बताने वाला आपके अंदर। सभी की भूख अलग, सभी का मनोबल अलग, सभी की उम्र अलग, सभी की कार्यशैली अलग। मैं कैसे बताऊं कि 250-250 ग्राम सारे खा लो? मैं कैसे कोई डाइट चार्ट दे दूं आपको? कोई डाइट चार्ट नहीं हो सकता। डाइट चार्ट बनाएगा आपके अंदर वाला। जब भूख लगेगी तब खाएंगे, और जितनी भूख लगेगी उतनी खाएंगे। ये पहचान कैसे हो? कोई बताने वाला नहीं है। इस पूरी बात को एक कहानी के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूं, और आप आज जितनी भी बातें सुनोगे उसमें से कुछ बातें भूल जाएंगे, लेकिन ये कहानी जीवन भर आपके साथ चलेगी। क्यों? आपको अंदर से घंटी बज जाएगी कि और मत खाओ, फिर याद आएगी यहाँ की, यहाँ सुन के आए थे तो घंटी बजी। आइए बहुत ध्यान से सुनेंगे कि हम कितना खाएं। हम जब मुंह से चबा चबा के खाना शुरू करते हैं तो हमारा पाचन तंत्र मुंह से ही शुरू हो जाता है, और मुंह से ही हाजमे का काम शुरू हो जाता है, और भोजन पाचन तंत्र के अंदर चलते चलते हाजम होता है। भोजन को रुकने के लिए केवल हमारे पाचन तंत्र के अंदर एक जगह है, हमारा आमाशय, स्टमक, मैदा, जिसके अंदर भोजन 5-6 घंटे के लिए रुकता है और हाजमे का काम चलता है। ये हमारे शरीर के अंदर एक थैली नुमा पड़ा है, एक बैलून, गुब्बारे नुमा। जब इसके अंदर भोजन आ जाता है ये फैल जाता है, जब इससे भोजन नीचे चला जाता है ये सिकुड़ जाता है। मान लीजिए अब हम सब खाली पेट हैं और हमारा आमाशय सिकुड़ा हुआ है। सिकुड़े हुए की भी अवस्था में इसके अंदर कुछ शुद्ध वायु है। हमें भूख है, हम चबा चबा के भोजन कर रहे हैं। जैसे ही हमारा आमाशय आधा भर जाएगा, तुरंत उसमें से जो शुद्ध वायु है वो निकल के हमारे मुंह में आएगी। उसको हम कहते हैं तृप्ति डकार। उस तृप्ति डकार के माध्यम से हमारा आमाशय ये कहता है कि मेरी तृप्ति हो गई और मत खाओ। क्यों? आमाशय कहता है कि मैं आधा तो भर गया भोजन से, अब 1/4 हिस्सा इसको हाजम करने के लिए तेजाब निकलेंगे, पाचक रस निकलेंगे शरीर में से, जो इसको हाजम करने में मदद करेंगे, उससे भरेगा। और 1/4 हिस्सा आमाशय खाली रहना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर मंथन क्रिया होगी। मुंह को पूरा भर लें पानी का तो कुरला नहीं कर सकते, खाली जगह रखनी पड़ेगी। खाली जगह नहीं होगी तो कोई प्रबंध नहीं चल सकता। तो 1/4 हिस्सा खाली जगह चाहिए। तृप्ति डकार। कितने लोगों को तृप्ति डकार नहीं आती? हाथ खड़ा करो।
तृप्ति डकार क्यों नहीं आती? आज से 2 हफ्ते बाद आपको तृप्ति डकार आनी शुरू हो जाएगी। तृप्ति डकार क्यों नहीं आती? तृप्ति डकार ना आने का कारण है, जब हम हिंदुस्तान की सभी भाषाओं में कहा जाता है जो दिन में 1 दफा खाएगा वो योगी, जो 2 दफा खाएगा वो भोगी, और जो 3 दफा खाएगा वो रोगी। क्या? अनाज। फल और सब्जियों की बात नहीं करता, आप खा लो, जितनी बार मर्जी खा लो, नो प्रॉब्लम। लेकिन अनाज हम दिन में 2 दफा से ज्यादा नहीं खा सकते। जब इंसान इस पृथ्वी पे आया, उसने भगवान से प्रार्थना की कि मेरे को पृथ्वी पे भेज रहे हो, 2 वक्त की रोटी दे देना। भगवान ने कहा तथास्तु। यहां पर आके 2 वक्त की रोटी मांग के आया था, 3-3, 4-4 वक्त की रोटी खाने लग गया, इसीलिए बीमार है। हम जितनी जगह की मालिक हैं, जब उससे फालतू जगह रोक लेते हैं तो बुलडोजर आ जाता है और गिरा जाता है। तो जब हम इस तरह से सुबह दोपहर शाम अनाज खाने लग गए, इसीलिए हम बीमार हैं। तो बात चल रही है तृप्ति डकार क्यों नहीं आती। जैसे हम अंडरवियर पहनते हैं, उसके अंदर एक इलास्टिक होती है, अगर उसको खींच के टांग दें और 1 महीने तक टांगे रखें तो उसके अंदर लचक खत्म हो जाएगी। ऐसे ही जब दिन में 3-3, 4-4 दफा हम अनाज खाते हैं, हम अपने पाचन तंत्र को 1 मिनट के लिए भी आराम नहीं देते, तो इसकी लचक खत्म हो जाती है और हमें डकार आनी बंद हो जाती है। क्योंकि अमाशय को हम सुकड़ने तो देते ही नहीं। हम रात को सो जाते हैं कि काम निपट गया, हमारा शरीर सो रहा है लेकिन शरीर के अंदर का काम नहीं निपटा, वो तो हाजमा कर रहा है, उसका तो काम जारी है। सुबह वो पहले रात वाला खाली नहीं होता, सुबह और डाल लेते हैं, तृप्ति डकार आनी शुरू हो जाएगी, चिंता मत करिए। अब तृप्ति डकार के ऊपर भोजन बंद करना है, लेकिन हम तो करते नहीं, हम और खाते हैं। जब और खाते हैं तो हमारा अमाशय पूरा भर जाता है। पूरा भरने के बाद जो थोड़ी बहुत वायु उसके अंदर रह जाती है, वो फिर हमारे मुंह में आती है, उसको हम कहते हैं पूरण डकार। पहले कौन सी आई थी? तृप्ति डकार। अब कौन सी आ रही है? पूरण डकार। उस पूरण डकार के माध्यम से अमाशय है ये कहता है कि अब मैं तेरी कोई मदद नहीं कर सकता, मैंने तेरे को पहले ही चेतावनी दे दी थी कि और मत खा। फिर क्या होगा? फिर उस भोजन को हाजम करने के लिए शरीर में से तेजाब निकलेंगे, ये शरीर का नियम है, और उसको अंदर जाने की जगह ही नहीं छोड़ी हमने। फिर वो ऊपर फूड पाइप में पड़े रहेंगे। फिर व्यक्ति कहेगा मेरी एसिडिटी बनती है, मेरे तेजाब बनता है। भाई तेजाब तो उसके भी बनता है जिसके जलन नहीं होती, लेकिन उसका तेजाब सही जगह पे रखा है जहां उसको रखने का प्रबंध है, और आपका तेजाब गलत जगह पे रखा है। अब ये कहानी है, और कहानी अभी अधूरी है। अब अमाशय में हमने ठसाठस भोजन भर लिया, उसको तेजाब नहीं मिलती गलने के लिए, उसको जगह नहीं मिलती हिलने के लिए, वो पैक हो गया। अगर लंच बॉक्स में भोजन पैक कर दें और शाम को वापस आ जाए, उसको दोबारा से खा लेंगे? नहीं। पैक होने के बाद भोजन सड़ जाता है। अमाशय के अंदर भोजन सड़ गया, सड़ने के बाद क्या बनेगा? गैस। गैस सुगंधी वाली, दुर्गंधी वाली। सड़ गया भोजन तो कुछ गैस नीचे से निकलती है, उसका भी हम अनुभव करते हैं, और कुछ गैस ऊपर से निकलती है। जो ऊपर से निकलेगी रास्ते में तो तेजाब पड़ा हुआ है, वो गैस और तेजाब मिलके हमारे मुंह में आते हैं, उसको हम कहते हैं खट्टे डकार। खाए गुलाब जामुन, आने चाहिए मीठे डकार, आ रहे हैं खट्टे डकार। क्यों? ऐ मानव तू सोच सोच और फिर सोच, तेरे रोग का कारण क्या है? रोग का कारण है तृप्ति डकार के ऊपर भोजन बंद ना करना। और रोग का इलाज क्या किया जाता है? मेरे को कोई चूरन दे दो हाजमे का, भर पेट खाओ, चूरन से बचाओ। मेरे को कोई हाजमे की गोली दे दो, मेरे को कोई दवाई दे दो, पैसे ले लो जितने मर्जी मेरे पास हैं। पैसों से हम भोजन खरीद सकते हैं, भूख नहीं खरीद सकते। तो मेरे गुरुदेव जी ने 60 वर्ष इस समाज के अंदर सेवा करी, कोई चूरन नहीं बनाया, कोई जड़ी बूटी नहीं बनाई, कोई बेचने के लिए कोई पदार्थ नहीं बनाया कि इसको बेचो और काम धंधा चलाओ। नहीं, आवश्यकता ही नहीं है। शुद्ध नेचुरोपैथी अगर जाननी है तो केवल ब्रह्मलीनाचार्य शेषाद्री स्वामीनाथन पद्धति से जान सकते हैं। उसमें कोई ड्रामेबाजी नहीं है, किसी चीज की आवश्यकता नहीं है। तृप्ति डकार के ऊपर भोजन बंद करो। वर्ल्ड के अंदर 80% लोग गैस और तेजाब से पीड़ित हैं।
अगर व्यक्ति तृप्ति डकार के ऊपर भोजन बंद कर दे तो जिंदगी में कभी गैस तेजाब नहीं बनेगा। अगर तृप्ति डकार के ऊपर भोजन बंद नहीं करेगा तो गैस और तेजाब हमारा पीछा नहीं छोड़ेगा। कहीं भी इन डकारों के बारे में नहीं बताया जाता। तो हम क्या जाने कितना खाएं, तृप्ति डकार आने तक खाएं। मैं बता रहा था कि 4 तरह की गलतियां होती हैं जो भोजन हजम नहीं होता। पहली गलती बिना भूख के खाना, दूसरी गलती मात्रा में ज़्यादा खाना, तीसरी गलती चिंता में, गुस्से में, जल्दी में, मन अशांत हो तो भी खाना। देखिए हमें कितनी ही भूख लगी हो, हम थके हुए हों, हम कितने ही भूखे हों, फ़ोन आ जाए, कोई दुर्घटना हो जाए, हम घर वालों को कहते हैं हमारी तो भूख मर गई। घर वाले कहते हैं नहीं नहीं जल्दी जल्दी 2 रोटियां खा लो, फिर पता नहीं कब आओगे। वो जल्दी जल्दी 2 रोटियां खा लेते हैं, वो हाजम नहीं होती। क्यों? चिंता में, गुस्से में, जल्दी में भोजन हाजम नहीं होता। क्यों? टेलीफोन आने के बाद हमारी भूख क्यों मरी? अंदर का मालिक हमारी भूख वाली स्विच को ऑफ कर देता है। क्यों? उसको पता है कि उसको तो हार्ट अटैक हो गया, सूचना सुन के तेरे को ना हो जाए। उस तनाव का सामना करने के लिए शक्ति चाहिए। वो शक्ति कहाँ से आएगी? इसकी भूख मारो, इधर से शक्ति को बचाओ और उधर लगा दो तनाव का सामना करने के लिए। इसीलिए टेंशन डिप्रेशन के रोगियों का हाजमा ठीक नहीं होता, पेट ठीक नहीं होता, उनको भी हम भोजन से परहेज करवाते हैं, उनको भी भोजन करने की कुछ विधि बताते हैं। पहली गलती बिना भूख के खाना, दूसरी गलती मात्रा में ज़्यादा खाना, तीसरी गलती मन अशांत हो तो भी खाना, और चौथी गलती गलत तरह के खाद्य पदार्थ खाना। गलत तरह के खाद्य पदार्थ की जब हम बात करते हैं तो इसमें 4 श्रेणियां बना ली हमने। पहला गलत पदार्थ नॉन वेज, मीट, अंडा, मांस, ये हमारा स्वाभाविक भोजन नहीं है, इसको नहीं लेना चाहिए। हम भारत में रहते हैं, यहाँ के संत और ग्रंथ इस भोजन के बारे में बिल्कुल बता रहे हैं कि हमें नॉन वेज, मीट, अंडा, मांस नहीं लेना। दूसरा गलत पदार्थ नशाहार। नशे की जब हम बात करते हैं तो बात शुरू होती है शराब, बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, पान मसाला, गुटखा। इसके बारे में भी ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं। इसके ऊपर लिखा रहता है पीना सेहत के लिए नुकसानदायक है। पीने वाला थोड़ा छुपके ही पीता है, पीने वाले को भी पता है, अपने आप समझ जाएगा। कुछ ऐसे नशे हैं जिनको हम नशे मानते ही नहीं, और हैं नशे, हैं नुकसान उतना ही जितना दूसरे नशों का है। वो है चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक। चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक भी उतना ही नुकसान करते हैं जितने दूसरे नशे करते हैं, इसमें कोई संशय नहीं है। तो चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक को भी छोड़ना होगा। नशे हमारे शरीर के अंदर कैसे काम करते हैं? हम घोड़े की सवारी करते हैं, घोड़ा चलते चलते थक जाए, उसके चाबुक मारते हैं और घोड़ा दौड़ लेता है, उसके अंदर ताकत आ गई। घोड़े को थकने के बाद केवल आराम करने से ताकत आ सकती है, चाबुक खाने से ताकत नहीं आ सकती। चाबुक खाने से उसकी प्राण शक्ति जो कल मिलनी थी वो आज इस्तेमाल हो जाती है, तो उससे उम्र कम होगी। ऐसे ही हम अपने घर में, दफ्तर में बैठे बैठे थक जाते हैं, 1 कप चाय पीते ही शरीर के अंदर ताकत सी आ जाती है। वो ताकत नहीं होती, वो हम अपने नर्वस सिस्टम को चाबुक मारते हैं। आपको कितनी ही भूख लगी हो, 1 कप चाय पीने से आपकी भूख मर जाती है। जिस पदार्थ ने आपकी भूख को मार दिया और कितना कुछ मारती होगी, कल्पना भी नहीं कर सकते, आत्महत्या करने के बराबर है। अधिक जानकारी के लिए हमारी पुस्तकों इत्यादि का अध्ययन करें एवं परामर्श हेतु प्रत्येक रविवार प्रातः 7 बजे से 10 बजे तक हमारी निशुल्क कक्षा में भाग लें। निशुल्क शिविरों के आयोजन करवाने हेतु एवं अन्य सामग्री, पेट की पट्टी, DVD, MP3, एनीमा, स्पाइनल बाथ टब इत्यादि के लिए संपर्क करें। हमारा पता है नेचुरल लाइफस्टाइल, H32/22, सेक्टर 3, रोहिणी, नियर विश्राम चौक, दिल्ली 110085। हमारे फ़ोन नंबर हैं 01127510771, 099537222272।